बचा। भाई तू बकरे को घुमा रहा है कि बकरा तेरे को घुमा रहा है, ये बता। ला माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, ला ला भाई ला, टेंशन मत ले, ला। आज ऐसी की मार तेरे को याद आने वाली। बेबंदगी उरूज किया, बंदा कर दिया तारा मेरे नसीब का ताबिंदा कर दिया। इतनी बड़ी हुजूर की बंदा नवाजिया, मुझको मेरे सवाल ने शर्मिंदा कर दिया। इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, इस करम का करूं शुक्र कैसे अदा, जो करम मुझ पे माशाल्लाह माशाल्लाह, कलर कॉम्बिनेशन, बॉडी लेंथ, चेहरे का रुबाब, चलने का अंदाज, हाइट, चेस्ट की ब्रॉडनेस, ब्यूटीफुल सिक्के, लंबे कान, कमर की कमान, माशाल्लाह इनको बोलते हैं बकरों की शक्ल में घोड़े। नो डाउट बकरों के अंदर मर्सिडीज है कोटे, एक भी कोटा दूसरे से नहीं मिलता। परवरदिगार की शान है, उसके हबीब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आल का सदका है। साइज और 8 दांत फ्रेश होने के बावजूद आप देख सकते हैं बच्चा बच्चे की तरह फुदकता है। अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ छोड़ने की देर है और 4 पैर पे फुदकता हुआ बच्चा। ये जो नगीना आपके सामने दिख रहा है, ये बच्चे का नाम रोलेक्स है। रोलेक्स, द हॉर्स ऑन फायर। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह, 41 इंच प्लस हाइट, 8 दांत फ्रेश, 105 kg बॉडी वेट अप्रोक्सीमेट। घोड़े जैसा चलने का अंदाज, खड़ी गर्दन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ बच्चे के मसल्स पे गौर करो, माशाल्लाह इसमें होता है असल वेट। दिल से दुआ है कि परवरदिगार मेरे भाई की नियत और कुर्बानी कबूल करे और इसका जज़ाए खैर अता करे उसको और उसके घर वालों को, उसको हर तरह की नज़र बद से बचाए इंशाअल्लाह। नो डाउट हाइट से ज़्यादा अगर बॉडी लेंथ हो तो बकरे की खूबसूरती एक नेक्स्ट लेवल पे जाती है, और अगर उसके साथ गरम बकरा हो तो मज़ा ही कुछ और है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक हमारी कोई औकात नहीं, सेहत हयाती तंदुरुस्ती देने वाली ज़ात सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की है। लगा फटका, नो डाउट कोटा बकरों के अंदर मर्सिडीज से कम नहीं, और वो भी जब मुंह से खाता हुआ ऐसा नगीना हो, और ऐसे नगीने का फटका भी जो पूरा साल याद रहे सराखों पे। At last, thank you very much for watching this video and take good care of yourself and see you soon. Allah Hafiz.